शर्म करो, भगवान से डरो, भोसड़ी वालों, भगवान से डरो। ये का बवासीर बना दिए हो। ये लो क्या कर। वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। और ब्लॉग की शुरुआत हो रही है यार मॉर्निंग से। और आज मेरा संडे राइड है भाई, तो एकदम आज चलेगा भाई अननोन प्लेस जहाँ बहुत दिनों से मैंने गया हूँ। तब देखो सुबह सुबह का सीन यार, मज़ा आ रहा है चलाने में। और कैमरा यार ग्लिच हो गया, मे बी बैटरी में फॉल्ट आ गया है। ये लो क्या कर रहा है अभी। अजीब सपना आया है यार सुबह सुबह। यार साउंड मज़ा आ जाता है इसका सुबह सुबह। तो इधर चलते हैं। सुबह का 8 बजा है, इतना गर्मी लग रहा है ना, मानना पड़ेगा यार। ओह यार साउंड मज़ा आ जाता है। कुत्ता यार क्रेजी साउंड। रॉ साउंड बोलते हैं इसको, रॉ साउंड। देख रहे हो सुबह सुबह का सीन कुछ ऐसा है। ओ भाई एकदम प्यार प्यार चलेंगे। मैं वीडियो इसलिए नहीं डाल रहा हूँ क्योंकि यार मेरा कैमरा में फॉल्ट आ गया है। बार बार ग्लिच हो जाता है यार, 1 मिनट चलता है फिर ग्लिच हो जाता है। किसी के पास सोल्यूशन होगा तो बताना कमेंट में, क्योंकि गोप्रो भाई चलते चलते रुक जाता है कहीं कहीं। मे बी ओवर हीट या तो वो बैटरी प्रॉब्लम हो सकता है हमको जहाँ तक लगता है। हम लोग आ गए यार कुछ इस तरह की जगह में। और सीख नहीं जाए करो यार। ठोके रुके रहना, इसीलिए हमको पता है यार रास्ता। देख रहे हो पहाड़ पूरा टकला टकला, पूरा टकला टकला। और तुमको इधर मिलेगा 5 पांडव देखने के लिए। तो वीडियो नहीं आने का कारण है यार कि मेरा गोप्रो में यार बैटरी प्रॉब्लम आ गया है, जिसके चलते मैं डालने नहीं सक रहा हूँ वीडियो सही से। ओह बाप रे बाप, देख रहे हो मस्त तरह सीन है यार सुबह सुबह, मज़ा आ गया। एक आध दो का रील्स बना लेते हैं कोई जगह। तो देखो यार हम लोग आ गए कुछ इस तरह की जगह में। सो सीन देखो, इधर मिलता है 5 पांडव। और इधर पता नहीं यार कौन सा गांव है। नेत्रहाट भी यही साइड मिलता है, ये साइड। ओ भाई अभी कैमरा में फुल टाइम आ गया बार बार। कितना सुनसान है यार, कोई नहीं है, बस गाय वो चल रहा है खेत उत में। फिर देखो क्रेजी मशीन हमारी, थोड़ा वीडियो शूट किया जाए यार इसका। पूरा हवा चल रहा है यार भयंकर वाला।
स्टोरेज प्रॉब्लम आ गया है। बताओ, इसमें एडिटिंग करते हैं ना, इसमें भी स्टोरेज प्रॉब्लम आ गया है, पूरा फुल हो गया है यार। रील शूट करने के लिए मज़ा आता है यार, डेली का डेली डालना पड़ता है वीडियो, लेकिन फॉलोवर ही नहीं बढ़ रहा है यार। पता नहीं क्या हो गया है अकाउंट में। लगता है मेरा अकाउंट को पूजा कराना पड़ेगा। पूजा बोले तो पंडित को बुलाना पड़ेगा लग रहा है, तब जाके मेरा वीडियो में अच्छा व्यू आएगा। तो देखो इसकी आइस कैसी लगती है, ब्लिंक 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 करती है, मस्त लगता है। और नीचे फॉग लाइट है, वो कभी कभी जलाता हूँ। तो चलो यहाँ से निकलते हैं हम लोग। एक छोटी सी राइड मारने आए थे हम, अब चलेंगे डायरेक्ट घर। यार इतना धूप है ना, देखो सन, थोड़ा ब्राइटनेस कम करना यार। तो यार इसमें काट काट के बनाना पड़ता है, तब जाके यार वीडियो बनती है। मुंह को छू के टक से वापस आ सकता हूँ। अरे वहाँ पर बाइक फायर मार रही है भाई हमारी बाइक। तो कभी कभी मैं भी ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंट हो जाता हूँ। हम प्यार प्यार चलेंगे, यहाँ खाली रोड रहेगा वहाँ चलाएंगे। अगर रास्ता आपको पता है ना यार, तो आप मस्त चलाइए। गांव में आराम से चलना पड़ता है यार। देखो बीच रास्ता देखो एक बच्चा आ गया, इसीलिए मैं आराम चलता हूँ जगह। खाली रोड मिला भागा। इसमें नहीं सकेंगे। अरे यार स्पोर्ट बाइक में दो को बैठाने बोलता है, कैसे बैठाएंगे हम? तो है नहीं, प्यार प्यार चलेंगे। अरे बाप रे बाप, ठोकर। तो चला जाए घर।